हेलो फ्रेंड्स, सर्दी, खांसी और ज़ुकाम कम करने के लिए ये घरेलू उपाय आपके लिए। इसके लिए हमें 3 चीज़ों को लेना है: सौंठ, काली मिर्च और पिप्पली। तीनों को समान मात्रा में लेकर पाउडर बना लें। इसे त्रिकटु चूर्ण कहते हैं। आधा चम्मच पाउडर 1 चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 2 बार सुबह शाम लें। इससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। अगर आधा चम्मच चूर्ण गर्म पानी से सुबह शाम खाएं तो यह वज़न घटाने में भी काम आता है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।